ये हाँ कोई तो आम दोस्तों, लकड़ी नहीं वीडियो है, को ये है लाइक और लाल चैनल को चंदन, जिसे सब्सक्राइब लोग जरूर से पैसों का कर पेड़ भी दीजिएगा। कहते हैं। 50 रुपए का एक छोटा सा पौधा और बड़ा होते ही इसकी कीमत पहुंच जाती है 40 लाख तक। अब आप सोच रहे होंगे आखिर ये इतना महंगा क्यों है? वेल, ये वही लकड़ी है जिससे पूरे होते हैं करोड़पतियों के शौक, और इससे बनते हैं दुनिया के सबसे प्रीमियम और लग्जूरियस प्रोडक्ट्स, जैसे कि विदेशी परफ्यूम्स, लग्जरी फर्नीचर और बेशकीमती दवाई। इसे इंडिया में उगाना लीगल है, लेकिन फिर भी लोग इसकी खेती करने से क्यों मना करते हैं? क्योंकि इस प्लांट को बड़ा होने में लगते हैं पूरे 10 से 15 साल। सोचिए, अगर आप आज इसका एक पौधा लगाते हैं तो आने वाले 15 सालों के बाद वही पेड़ आपके बच्चों का बना सकता अगर है आपको भविष्य। वीडियो पर ये अच्छा लगा इतना तो आसान चैनल भी को नहीं है। क्या सब्सक्राइब जरूर से आपको कर भी लाल दीजिएगा चंदन के दोस्तों। पौधे चाहिए? तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में लाल चंदन जरूर लिख